हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू द चैनल। तो मैंने ये चार्जर ऑर्डर किया था बोट का। तो ये एक्चुअली है 22.5 वॉट का, और उसके साथ में मुझे ये केबल भी आया था। ओके, तो क्वालिटी बहुत अच्छी है केबल की, एज यू कैन सी, और चार्जिंग भी बहुत फास्ट हो जाता है। तो मैं यूज़ करता हूँ नथिंग फ़ोन 1। तो ऑलमोस्ट 40-45 मिनट्स में फुल चार्ज होता है 0 to 100, और उसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। पावर अडेप्टर, और ये मेड इन इंडिया स्पेशली। सो यहाँ पे आपको दो मिलता है, एक सी टाइप मिलता है और एक आपको ये QC3 मिलता है, PD और QC3। तो आप ऑर्डर कर सकते हो, बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। थोड़ा हीट होता ही है कभी कभी, बट प्रोडक्ट बहुत अच्छा है। 40-45 मिनट्स में फुल चार्ज हो जाता है, और केबल की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, एज यू कैन सी, और लेंथ में भी ठीक अच्छा खासा लेंथ में है ये भी। So if you want to buy, you can buy on Flipkart or Amazon directly. ये रहा उसका कोड। Okay, so hope you like this video. Then please like, share and subscribe to my channel. Thank you. See you next video.